भारतीय महासागर की गहराइयों से आ रही रहस्यमय आवाजें हमें सोचने पर मजबूर करती हैं। ये आवाजें क्या हैं? कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि ये समुद्री जीवों की संचार प्रणाली का हिस्सा हो सकती हैं, जबकि अन्य का कहना है कि ये ज्वालामुखी गतिविधियों या भूकंपों के संकेत हो सकते हैं। हाल ही में एक अजीब सी ध्वनि, जिसे बूम कहा जाता है, ने शोधकर्ताओं को चौंका दिया। क्या ये आवाजें किसी अनजान प्राणी की हैं, या फिर प्रकृति का एक अनसुलझा रहस्य? इस गहराई में छिपे रहस्यों को जानने की जिज्ञासा हमें और भी करीब लाती है। भारतीय महासागर की गहराइयों में छिपे रहस्यों का पता लगाना एक रोमांचक यात्रा है।